भाई कभी नोटिस किया, तू आंसर देना स्टार्ट करता है और 2 मिनट बाद तुझे खुद नहीं पता होता तू बोल क्या रहा है। इंटरव्यू में, क्लास प्रेजेंटेशन में या सिंपल कॉन्वर्सेशन में भी ब्रेन बोलता है बस कुछ बोलते जा, और फिर बाद में ऑकवर्ड साइलेंस, यार मैंने ये क्या बोल दिया। रिलैक्स, आज मैं तुझे एक सिंपल स्पीकिंग ट्रिक सिखाने वाला हूँ जो लिटरली तेरी कम्युनिकेशन इंप्रूव कर सकती है। इसका नाम है 3-2-1 स्पीकिंग ट्रिक, और ट्रस्ट मी ये इतनी सिंपल है कि लोग इग्नोर कर देते हैं, लेकिन जो उस करता है वो इंस्टेंटली स्मार्टर और कॉन्फिडेंट लगता है। पार्ट 1 वाई वी रैम्बल। सबसे पहले समझ, हम रैम्बल क्यों करते हैं। सिंपल, क्योंकि हम बोलते वक्त सोचते हैं, ब्रेन में 50 थॉट्स चल रहे होते हैं और माउथ रैंडम डाउनलोड स्टार्ट कर देता है, और जब स्ट्रक्चर नहीं होता तो कॉन्वर्सेशन नूडल्स बन जाती है, लॉन्ग, मेसी, कंफ्यूजिंग, और लिसनर अंदर से बोल रहा होता है भाई पॉइंट पे आ। पार्ट 2 द रियल प्रॉब्लम। फ्लैट दिक्कत क्या है। मोस्ट पीपल कम्युनिकेशन को टैलेंट समझते हैं, नहीं, कम्युनिकेशन इक्वल स्ट्रक्चर। टॉप स्पीकर्स नेचुरली कॉन्फिडेंट नहीं होते, उनके पास फ्रेमवर्क होता है और इसीलिए प्रेशर में भी क्लियरली बोल पाते हैं। पार्ट 3 द 3-2-1 TRICK। फ्लैट में तुझे एग्जैक्ट फ्रेमवर्क बताता हूँ। स्टेप 1-3, जब भी कोई क्वेश्चन आए ब्रेन को फोर्स कर 3 पॉइंट्स में आंसर देना है। एग्जाम्पल, हाउ टू फोकस बेटर। इंस्टेड ऑफ रैंडम बोलना, फोकस इंप्रूव करने के 3 सिंपल वेज हैं। फोन डोर रखो, स्मॉल स्टडी सेशंस करो, प्रॉपर स्लीप लो, बूम क्लियर, शॉर्ट, कॉन्फिडेंट, और लिसनर को लगता है भाई ऑर्गेनाइज्ड बंदा है। पार्ट 4 वाई दिस वर्क्स। ये ट्रिक काम क्यों करती है, क्योंकि ब्रेन को डायरेक्शन मिल जाती है, वरना थॉट्स गूगल क्रोम टैब्स की तरह खुलते रहते हैं। 3 पॉइंट्स इक्वल्स मेंटल कंट्रोल, और जब तू स्ट्रक्चर्ड बोलता है पीपल ऑटोमेटिकली तुझे स्मार्टर समझते हैं। पार्ट 5 द 2 मेथड। फ्लैट नेक्स्ट लेवल 2। कभी कभी आंसर को 2 कैटेगरीज में डिवाइड करो। एग्जाम्पल, देयर आर 2 रीजन स्टूडेंट्स फेल। 1 लैक ऑफ कंसिस्टेंसी, 2 टू मेनी डिस्ट्रैक्शंस। बस सिंपल आंसर्स पावरफुल लगते हैं, कॉम्प्लिकेटेड बोलना इंटेलिजेंस नहीं होता, क्लियर बोलना इंटेलिजेंस होता है। पार्ट 6 द 1 मेथड। फ्लैट सबसे डेंजरस टेक्निक 1 मेन पॉइंट। एग्जाम्पल, व्हाट्स द बिगेस्ट रीजन पीपल प्रोक्रेस्टिनेट। 1 रीजन, दे वेट फॉर मोटिवेशन इंस्टेड ऑफ बिल्डिंग डिसिप्लिन। माइक ड्रॉप। शॉर्ट आंसर्स कॉन्फिडेंट लगते हैं क्योंकि नर्वस पीपल ज्यादा एक्सप्लेन करते हैं, कॉन्फिडेंट पीपल डायरेक्टली पॉइंट बोलते हैं। पार्ट 7 फनी रियलिटी चेक। और ऑनेस्टली हमारा प्रॉब्लम इंग्लिश नहीं है, प्रॉब्लम क्लैरिटी है। कुछ लोग फ्लुएंट होके भी कंफ्यूजिंग बोलते हैं और कुछ लोग सिंपल लैंग्वेज में भी पावरफुल लगते हैं। डिफरेंस, स्ट्रक्चर। पार्ट 8 हाउ टू प्रैक्टिस। फ्लैट प्रैक्टिस कैसे करें। सिंपल, डेली रैंडम क्वेश्चंस उठाओ और 3-2-1 फ्रेमवर्क में आंसर दो। एग्जाम्पल, हाउ टू वेक अप अर्ली, 3 टिप्स, 2 मिस्टेक्स, 1 बिगेस्ट रीजन। बस डेली 10 मिनट प्रैक्टिस, और ट्रस्ट मी विद इन वीक्स तेरा स्पीकिंग लेवल अलग हो जाएगा। पार्ट 9 अंडर प्रेशर। और बेस्ट पार्ट, यह ट्रिक प्रेशर सिचुएशंस में डेंजरस काम करती है। इंटरव्यू, प्रेजेंटेशन, पब्लिक स्पीकिंग, क्योंकि पैनिक में ब्रेन ब्लैंक हो जाता है, लेकिन फ्रेमवर्क ब्रेन को रोड मैप देता है और तू रैंडम पैनिक मोड में नहीं जाता। पार्ट 10 फाइनल मैसेज। सन, पीपल डोंट रिमेंबर एवरी वर्ड यू से, वो रिमेंबर करते हैं टू क्लियर था या कंफ्यूजिंग, और क्लैरिटी कॉन्फिडेंस क्रिएट करती है। इसलिए नेक्स्ट टाइम जब बोलने का चांस माइल रैंडम मत बोल। स्ट्रक्चर यूज कर, 3 पॉइंट्स, 2 कैटेगरीज, 1 मेन आइडिया। सिंपल और ऑनेस्टली अगर तू यह स्पीकिंग ट्रिक मास्टर कर गया ना, तो लोग सिर्फ तेरे वर्ड्स नहीं सुनेंगे, वो तुझे सीरियसली लेना स्टार्ट कर देंगे। फ्लैट नेक्स्ट कॉन्वर्सेशन में टेस्ट करना और देखना कितना डिफरेंस फील होता है।